गड्डी नूं रेस से भी आहिस्ता हाँ दे अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि सब भाई खैरियत से होंगे। दोस्तों ये होंडा रिबॉन गाड़ी है। गाड़ी की आवाज़ आपने सुनी है कि आइडल पे जब खड़ी होती है गाड़ी तब भी काफ़ी आवाज़ आ रही होती है इंजन में से, और जब एक्सीलेट करते हैं तो जो आवाज़ है इंजन की ये और भी बढ़ जाती है। तो टैपर वगैरह मैंने इसके चेक किए हैं, वो बिल्कुल ठीक है और कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई जो कि फ़ाल्टी हो, लेकिन ये इस आवाज़ की समझ नहीं आ रही। तो गाड़ी को जब ड्राइव करते हैं तब इसकी जो चेक लाइट है वो ब्लिंक करना शुरू कर देती है, और इसमें जो कोड आ रहे हैं वो भी मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ठीक है जी, इसमें आप देख सकते हैं ये रॉकर आर्म ऑयल प्रेशर सेंसर और सोलोनाइड है, इनका भी कोड आ रहा था। तो वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि इसमें कौन कौन से कोड आ रहे हैं। ठीक है जी, यहाँ पर आप देखें तो काफ़ी सारे कोड आ रहे हैं, क्योंकि हेल्थ रिपोर्ट मैंने इसकी चेक की है तो इसमें कोड काफ़ी सारे आ रहे हैं। P0301 मिसफायर नंबर सिलेंडर 1, 3, 2 और 4, और P1024 वाल्व पुश सिस्टम VPS स्टकिंग ऑन, और रैंडम मल्टीपल सिलेंडर का भी कोड आ रहा है इसका। ठीक है जी, ये कोड क्लियर करते हैं तो कोड क्लियर हो जाते हैं, लेकिन जैसे ही गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और गाड़ी को एक्सीलेट करते हैं तो चेक लाइट भी ब्लिंक करना शुरू कर देती है गाड़ी की, और यही कोड इसके दोबारा से आ जाते हैं। तो काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि इसमें जो आवाज़ आ रही है वो इंजन में से आ रही है। तो मैकेनिकल काम तो नहीं है मेरा। तो कस्टमर ने आते वक्त सबसे पहले यही सवाल किया था कि ये मसला हल कर लोगे, तो मैं ले आता हूँ। तो अब थोड़ी सी परेशानी इसमें। ठीक है जी, डेटा स्ट्रीम में देखें तो रॉकर आर्म ऑयल प्रेशर सेंसर 1.16 वोल्टेज है जो कि कम है, और रॉकर आर्म ऑयल प्रेशर सेंसर 70 kP है जो कि इसका जो प्रेशर है ये भी कम है। AF लैम्डा 0.71 है, इसकी वैल्यू 0.99 या 1.0 होनी चाहिए। ठीक है जी, और AF सेंसर देख रहे हैं नीचे तो ये भी नॉर्मल नहीं है। एयर फ्यूल रेशो देखें तो 10.50 है, तो ये एयर फ्यूल रेशो 14.65-70 के करीब होनी चाहिए। तो नीचे जो दूसरी रीडिंग्स हैं ये नॉर्मल हैं। तो अभी आगे देखते हैं, जो कि पहला, दूसरा, तीसरा और चौथे सिलेंडर का कोड आ रहा था, और रैंडम मल्टीपल सिलेंडर का भी कोड दे रही थी गाड़ी। तो अब देखते हैं कौन सा सिलेंडर कितना मिस फायर कर रहा है। CLV कैलकुलेटर लोड वैल्यू ये तकरीबन ठीक है। सिलेंडर 1 मिस फायर, सिलेंडर 2, सिलेंडर 3, सिलेंडर 4। यहाँ पे आप देखें तो पहला सिलेंडर और चौथा सिलेंडर ये एक जैसा मिस फायर कर रहे हैं, जबकि दूसरा और तीसरा इसमें कोई मिस फायर नहीं है, 0 वैल्यू है। तो जितना जो सिलेंडर मिस फायर करेगा उतनी उसकी जो वैल्यू है वो बढ़ती जाएगी। तो कोड रैंडम मल्टीपल सिलेंडर और पहला, दूसरा, तीसरा और चौथे सिलेंडर का भी कोड आ रहा था, लेकिन जो मिस फायर डेटा स्ट्रीम में आ रही है वो पहला और चौथे सिलेंडर की आ रही है। तो भी इस पे कुछ देर के लिए रुकते हैं, देखते हैं कि दूसरा और तीसरा सिलेंडर भी मिस फायर करता है या नहीं करता। कूलेंट टेम्परेचर 91 और 88 है, पहला सेंसर 91 और दूसरा सेंसर 88 है। ठीक है जी, अभी देखते हैं कि दूसरा और तीसरा सिलेंडर भी मिस फायर करते हैं या नहीं करते, क्योंकि पहला और दूसरा सिलेंडर मिस फायर कर रहे हैं एक जैसा ही, जबकि कोड पहला, दूसरा और तीसरे और चौथे का भी आ रहा था। यहाँ पे आप देखें तो जो 2 नंबर सिलेंडर है वो भी मिस फायर करना अभी शुरू हो गया, उसकी वैल्यू भी तकरीबन
पॉइंट आ गई है। तो यहाँ पर आप देखें तो दूसरी वैल्यूज़ अभी ठीक हैं। तो अभी जो इंजन में से आवाज़ आ रही है तो उसमें भी काफ़ी मुश्किल है, काफ़ी भारी काम है मुझसे, क्योंकि मैकेनिकल फील्ड में ये आ जाता है। लेकिन कस्टमर ने मुझसे 15 दफ़ा पूछा था कि भाई आप कर लोगे, तो मैं आ जाता हूँ। तो मैंने यही समझा था कि कोई कॉइल कोई चीज़ ऐसी फॉल्टी होगी, क्योंकि चेक लाइट का वो बता रहे थे। तो मैंने कहा अभी शायद कोई कॉइल वगैरह फॉल्टी होगी, उसकी वजह से भी हाइब्रिड गाड़ियों में ऐसा मसला आ जाता है कि गाड़ी के इंजन में से आवाज़ आने लग जाती है कोई अजीब सी। तो चलें अभी देखते हैं। टैपर वगैरह तो मैंने किए हैं। आइडल लेयर यहाँ पे नॉट कंप्लीटेड है, इसका कोई इशू नहीं है। चलो आगे देखते हैं, कभी खोलते हैं दोबारा इसे। यहाँ पे आप देखें तो इसका जो कंडेंसर है ये रेडिएटर के साथ लगता रहा है, जिसकी वजह से इसका जो कूलेंट है वो भी लीक हो रहा है। तो चलें इन्हें भी साथ में रिपेयर कर लेते हैं। अभी वैसे इसका इंटेक खोल रहे हैं, क्योंकि इसके जो रॉकर आर्म ऑयल प्रेशर सेंसर हैं वो सामने नज़र आ रहे हैं, उनको खोलना और क्लीन करना, और टैपर भी इसके चेक करने हैं। ठीक है, यहाँ पे आप देखें तो इसका टैपर कवर मैंने खोल लिया है। टैपर वैसे मैंने पहले भी किए थे लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो ये प्लेट है जो कि इसके जो रॉकर आर्म है, जहाँ पे नीचे इसके वाल होते हैं, ये मैंने प्लेट खोली है। ठीक है जी, और काफ़ी अजीब सा फॉल्ट था और मेरी समझ से परे था, लेकिन जावेद साहब हैं, उनकी पिक्चर आपको नज़र आ रही होगी, वो मुझे गाइड करते रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह फॉल्ट जो है वो पकड़ लिया है, मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, यहाँ पे देखें तो ये जो रॉकर है इसका, इसमें काफ़ी प्ले है, जबकि ये जो इंटेक वाला इंटेक साइड वाला जो वाल है इसका, ये दोनों जो आपस में लिंकड हैं। ठीक है, दोनों इकट्ठे मूव करने चाहिए। ठीक है, तो इसमें जो प्ले है वो गेज के हिसाब से ठीक है, जितना इसका वाल्व क्लियरेंस होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे देखें तो ये जो एग्जॉस्ट साइड का वाल्व है, इसके ऊपर जो रॉकर है, इसमें काफ़ी प्ले है। ठीक है, इसके जब अप वाला मार्क इसका बराबर ला के टैपर चेक करते थे तो तब इसमें कोई प्ले नहीं होती थी। ठीक है, बिल्कुल ओके था। ठीक है, तो ये इसका जो रॉकर है ये दोनों लिंकड नहीं है, हालांकि जो इंटेक वाला वो लिंकड है और दूसरे सभी एक दूसरे के साथ लिंकड हैं। ये दोनों रॉकर इकट्ठे ऊपर नीचे मूव करते हैं। ठीक है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें किस तरह की चीज़ होती है। ठीक है, ये दोनों रॉकर आर्म जो हैं ये आपस में लिंकड होते हैं, दोनों इकट्ठे मूव करना होता है। तो इसके अंदर एक पिस्टन और एक स्प्रिंग होता है जो कि अंदर ही उसके स्टक हो गया रॉकर के। ठीक है, ये आपको दिखा रहा हूँ मैं, इस तरह का होता है। ठीक है, ये इसका पिस्टन है और स्प्रिंग है। ठीक है, इस तरह से ये ऐसे बैठ जाता है अंदर। ठीक है, वो स्प्रिंग और पिस्टन इन दोनों जो रॉकर हैं ये वाले एग्जॉस्ट साइड के, इनको आपस में लिंक करता है और दोनों इकट्ठे मूव करते हैं। लेकिन अभी जो वाल्व को दबाने वाला रॉकर है वो काफ़ी प्ले और वो काम कर रहा है, जबकि जो दूसरा है ये वाला, ठीक है, ये आपस में लिंकड नहीं है। तो इसी वजह से गाड़ी में मिसफायर भी थी और गाड़ी का जो आवाज़ आ रही थी वो इसी की वजह से आ रही थी। ठीक है, इसमें ये प्ले जब टैपर चेक कर रहे थे तो टैपर्ड जब अब वाला मार्क बराबर ला के टैपर चेक करते थे तो वो बिल्कुल उसमें जितनी गेज जानी चाहिए थी वो गेज पूरी जा रही थी इसमें। ठीक है जी, अभी करते हैं इसकी फ़िटिंग और फिर करते हैं गाड़ी को स्टार्ट। ठीक है जी, यहाँ पे आप देखें तो गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर है। तकरीबन 5-7 मिनट हो गए हैं गाड़ी को स्टार्ट किए हुए, कोई एक्स्ट्रा साउंड नहीं है। ठीक है जी, यहाँ पे आप देखें तो बिल्कुल स्मूथली जो गाड़ी रेस ले रही है, एक्सीलेट हो रहा है, कोई एक्स्ट्रा आवाज़ नहीं है। किसी बैरिंग की हल्की फुल्की आवाज़ आ रही है, शायद वो एडजस्टर वाला बैरिंग हो, लेकिन अब जो आवाज़ थी पहले वाली वो क्लियर हो गई है, मिसिंग भी चली गई है।
और अभी कोड वगैरह भी इसके चेक कर लेते हैं। ठीक है, अब बिल्कुल स्मूथ है, तो फॉल्ट तो अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर हो चुका है। अभी मैं आपको रीडिंग चेक करवाता हूँ, पहले वाली भी और अब की भी। दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी की जो आवाज़ थी इंजन में से आ रही वो भी क्लियर हो गई है और गाड़ी मिसिंग भी नहीं कर रही। गाड़ी को काफ़ी देर ड्राइव भी किया है, कोई चेक लाइट नहीं है अभी, ना तो ब्लिंक कर रही है ना कोई आवाज़ आ रही है इंजन में से। तो अब देख लेते हैं कि जो कि पहले रीडिंग आ रही थी गाड़ी की और अब जो काम करने के बाद रीडिंग आ रही हैं, तो अब दोनों का कंपैरिजन कर लेते हैं और देखते हैं कि अब एवरेज क्या देगी गाड़ी। ठीक है जी, यहाँ पर आप रॉकर आर्म ऑयल प्रेशर सेंसर का जो प्रेशर है 73 kP आ रहा है पहले का, और बाद में 230-32 kP आ रहा है, तो फ़र्क आप देख सकते हैं। और यहाँ पर AF लैम्डा देखें तो 0.71 है और बाद वाली रीडिंग 1.0 है, जो कि अब नॉर्मल है। तो अभी आगे देख लेते हैं। एयर फ्यूल रेशो 10.50 है, जो कि 14.65 या 70 होनी चाहिए। तो ये बाद वाली रीडिंग है राइट साइड की। एयर फ्यूल रेशो 14.64-67 के करीब आ रही है, तो ये अभी नॉर्मल है। ठीक है जी, तो अभी इससे आगे भी देख लेते हैं। कैलकुलेटेड लोड वैल्यू और CLV ये भी नॉर्मल है, पहले भी नॉर्मल थी, अब बाद में भी नॉर्मल है। ठीक है जी, सिलेंडर नंबर 1 और 4 आप लेफ़्ट साइड पे देख सकते हैं कि मिस फायर कर रहे थे। ठीक है, अभी गाड़ी आइडल पे स्टार्ट खड़ी है, तो पहला सिलेंडर, चौथा सिलेंडर नो मिस फायर, दूसरा तीसरा नो मिस फायर, यानी कि गाड़ी अब अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर है हर लिहाज से, और गाड़ी एवरेज भी देगी और दोबारा से चेक लाइट भी इसकी अब ब्लिंक नहीं करेगी। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और दुआ में याद रखिएगा।